गहरी नींद में खर्राटे भरते हुए दरोगा का वीडियो वायरल। यूपी पुलिस के जांबाज दरोगा का गहरी नींद में खर्राटे भरता हुआ वायरल वीडियो बटोर रहा है सुर्खियां। थाना अजनर में तैनात बताए जा रहे हैं जांबाज हरिशंकर यादव दरोगा। इधर पुलिस क्षेत्राधिकारी हर्षिता गंगवार और एसडीएम अनुराग प्रसाद कर रहे थे जनसुनवाई, तो वहीं खर्राटे भरते हुए नजर आए हरिशंकर यादव दरोगा जी गहरी नींद में खर्राटे भरकर पूरी कर रहे थे अपनी ड्यूटी। दरोगा जी के कारण महोबा पुलिस की हो रही है किरकिरी। मामला तहसील समाधान दिवस कुलपहाड़ जनपद महोबा उत्तर प्रदेश का। योगी जी की पुलिस इस तरह सोएगी तो आम जनमानस कैसे रहेगा सुरक्षित और कैसे होगा क्राइम कंट्रोल। भारत संवाद से सत्येंद्र राजपूत की रिपोर्ट।